मॉर्निंग, नमस्ते दोस्तों। आज है 10 तारीख और 2 दिन से हम इस बर्फीले तूफ़ान में फंसे हुए हैं ऑर्डन स्कूल ट्रैक पे। सुबह के और मैं देख भी नहीं पा रहा हूँ, इतना तेज़ हवाएं चल रही है। बड़ी मुश्किल से ट्रैक से देखिए वीडियो बनाया जा रहा है। टेम्परेचर को करीबन -5 -10 है।